Do subscribe and press the bell icon. So when we will upload video, you will get notified. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल स्टडी विद एक्सपीरियंस पर। फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की यानी कि यूपी ट्रिपल एससी की जो लेटेस्ट अपडेट आई है अद्यतन प्रकट रिपोर्ट, उसके बारे में बात करेंगे। मगर मेन भर्तियों के बारे में मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। जैसा कि सेपरेट वीडियो बनाने का एक पर्पज़ है कि छोटे वीडियो मैंने छोटा टाइम में आपको स्पेसिफिक वीडियो मिलेंगे, ठीक है, स्पेसिफिक टॉपिक पे। जैसे कि आज हम बात कर रहे हैं कनिष्ठ सहायक भर्ती के बारे में, यानी कि जूनियर असिस्टेंट कनिष्ठ सहायक भर्ती। ये 2019 की थी और 4 जनवरी को एग्जाम हुआ था, अभी हाल में ही 1 महीने पहले। और इसकी उत्तर कुंजी भी आयोग के द्वारा जारी कर दी गई थी 7 जनवरी को। और इसके बारे में आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे आयोग ने साफ साफ दे रखा है। यहाँ पे देख सकते हैं कि आयोग का कहना है कि माह मार्च, ठीक है, मार्च 2020 में टंकण परीक्षा हेतु आहर्त अभ्यर्थियों का परिणाम प्रकाशित किया जाना संभावित है। तो मार्च में आपको इसका परिणाम देखने को मिलेगा। और फिर टंकण परीक्षा आयोग के ऊपर डिपेंड करता है कि कब लेता है, 2021 में लेता है, 2022 में लेता है, ठीक। क्योंकि फ्रेंड्स भर्तियां हैं 2023 तक जानी है, सभी भर्तियों को फंसा के रखना है। फाइनल सिलेक्शन किसी को नहीं देंगे ये, ठीक है। 2023 से पहले तो आप देखेंगे ही नहीं, क्योंकि 2023 में ही चुनाव है, तभी तो आपको लगना चाहिए कि आपने ज्वाइनिंग की है, ठीक है, तभी आप वोट देंगे। तो ये चीज़ें हैं, पंचवर्षीय योजना है सब, ठीक। तो जैसे कि 2016 की भर्तियां फंसी हैं और 5 साल 4 साल हो ही गए हैं, 1 साल अभी बाकी है, तो ज्वाइनिंग आते आते 1 साल और हो जाएगा। तो यूपी की कोई भी भर्ती हो 5 वर्ष से कम नहीं लगता है सिलेक्शन लेने में। तो ये मत सोच के बैठिए कि आपका 1 से 6 महीने में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो यदि घर वाले आपको 6 महीने और 1 साल का टाइम दे रहे हैं, तो बेहिचक आप उनसे मना कर दीजिए कि मुझे तैयारी ही नहीं करनी है, ठीक। क्योंकि घर वालों का टाइम तभी से चालू हो जाता है जिस दिन आप घर से कदम बाहर निकालते हैं तैयारी के लिए, ठीक। तो उन्हें आप साफ साफ इत्तला कर दें, साफ साफ उनके संज्ञान में डाल दें कि भाई साहब या माताजी पिताजी जो भी आपके घर में हों गार्जियन, उनसे बता दें कि यूपी की परीक्षा देने जा रहा हूँ, ठीक है। आईएएस में तब भी कम समय लगता है, 1 वर्ष का ही टाइम लगता है, 18 महीने का समय लगता है यदि आप धर्मांतरण कर लेते हैं। कौन सा धर्मांतरण? किसी स्पेसिफिक धर्म को नहीं। यदि लोक सेवा आयोग का धर्म आप अपना लेते हैं तो आपका 2 साल में अंतिम चयन हो जाएगा, ठीक। एक हायरार्की से पढ़ने का प्रोसेस है ये यूपीएससी। मगर उत्तर प्रदेश की जो भर्तियां हैं ये 5 वर्ष लेती हैं, क्योंकि इनका अलग एक मोटो है, क्योंकि पैसा लेना है अभ्यर्थियों से मगर सिलेक्शन नहीं देना है, ठीक। तो इन चीज़ों का विषय है। और जैसा कि आप देख रहे हैं कनिष्ठ सहायक भर्ती 2016 वाली भी वही फंसी हुई है। और यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो मैंने आपको बता दिया रिजल्ट मार्च में आपको देखने को मिल सकता है, ठीक। बेसिक यही अपडेट है। और भी अपडेट पाने के लिए आप चैनल पर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर दें, जिससे आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहे यदि मैं कोई वीडियो डालता हूँ। थैंक यू।